कुत्ता और उसका बच्चा मिलकर संतरे से हवाई जहाज बना रहे होते हैं। तभी बिल्ली और उसका बच्चा कैंडी से बने प्लेन में उड़कर आते हैं और रॉकेट मारकर उनका प्लेन तोड़ देते हैं। कुत्ता और उसका बच्चा दुखी होकर रोने लगते हैं। तभी कुत्ता गुस्से में मास्क पहनता है और चुपके से बिल्ली के घर जाता है। वह दरवाजा खोलता है, घर के अंदर घुस जाता है और सारी कैंडी चुरा लेता है। कैंडी को गाड़ी में भरकर भाग आता है। कुत्ता बाहर आकर उन कैंडियों से एक नया एयरप्लेन बनाता है। उस पर गोल्डन रंग की स्प्रे करता है। फिर कुत्ता और उसका बच्चा उस चमचमाते गोल्डन प्लेन में बैठकर उड़ते हैं और बिल्ली के प्लेन को रॉकेट से उड़ा देते हैं। फिर भी किसी ने लाइक नहीं किया।